अब हम एक और पंखा खोलेंगे कि ये वाले 3 पेज खोलेंगे। सख्त जब हो जाए ना तो थोड़ी की फट के साथ ना वहाँ पे साथ होता है ना लगा लें। अब दूसरा हम खोलेंगे। आखिरी हमारा पेज खुल गया है। हम अब इसको खोलेंगे। हम इसको पुनः लगाएंगे। अब हमने बुल्ला टाइट कर लिया है। अब ऐसा हम इसको खोलेंगे, लगाएंगे। ये कब खुलेगा? वैसे प्लेट टूट जाती है। अच्छा, इसके अंदर पानी गया हुआ था, पानी की वजह से गया है। अब हम इसका बैरिंग निकालेंगे। बैरिंग की हालत देख लें। ये पानी की वजह से ना, जब पंखों के अंदर पानी जाता है तो वजह से पंखों के बैरिंग ख़राब हो जाते हैं। तो हम इसको चेक करेंगे और नया बैरिंग डालेंगे। अब इसका ऊपर वाला इसको खोलेंगे। कैपेसिटर की तारें वगैरह खोलेंगे, कैपेसिटर को खोल लेंगे। कैपेसिटर हमारा खुल गया। कैपेसिटर की एक ही कलर की तारें होती हैं, याद रखना। खुल गया। और पंखे को 3.5 मेरी वीडियो देखिए, याद मत